आज की ये वीडियो बहुत ही गंभीर विषय पे है। हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा या तो फिर देखा होगा कि कॉफ सिरप लेके बहुत ही चर्चा हो रहा है। मध्य प्रदेश में कॉफ सिरप पीने से करीब 11 बच्चों की डेथ हो चुका है। कॉफ सिरप की इस घटना इंडिया में पहली बार नहीं है, इससे पहले भी हुआ था। जाम्बिया में 2022 पे करीब 70 बच्चों की डेथ हो चुका था और वो केस अभी भी ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन में है। ये वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल है, खास करके उन लोगों के लिए जिनके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं। उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल है और हेल्पफुल है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की टॉपिक शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमृत और आप लोग देख रहे हैं मेडिटेक अमृत यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुछ दिन पहले मध्य प्रदेश की छिंदवाड़ा जिले में एक कफ सिरप लेने से करीब 11 बच्चों की डेथ हो चुका है। ये तो नॉन ऑफिशियल अनाउंसमेंट है, इससे कहीं ज़्यादा हो सकता है। कई न्यूज़ चैनल पे और भी स्टेट पे दिखाई दे रहा है कि इस कफ सिरप लेने से वहाँ पर भी कई बच्चों का डेथ हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, इस कफ सिरप का नाम है कोल्ड ड्रिप कफ सिरप। श्रीसंस फार्मास्यूटिकल्स कंपनी ये तैयार करता है, जो तमिलनाडु में इसका मैन्युफैक्चर होता है। मध्य प्रदेश की इस घटना के बाद एनसीडीसी, आईसी, सीडीएससीओ और डब्ल्यूएचओ के पास बहुत सारे सैंपल भेजा गया है टेस्टिंग के लिए। बैच नंबर है SR13, जो मई 2025 में रिलीज हुआ था और वो सारे टेस्टिंग में इस दवा को फेल घोषित किया गया है और उसके बाद मध्य प्रदेश सरकार ने इस कंपनी के ऊपर टोटली बैन लगाया है। इस कफ सिरप के अंदर क्लोरोमाफेरामिन मिलेट, पैरासीटामोल और फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड कंपोजिशन है। उसके बावजूद इसके अंदर डाई इथाइल ग्लाइकोल नाम का एक टॉक्सिक कंपाउंड मिला। 48.6% में DEG डाई इथाइल ग्लाइकोल को यूज किया जाता है इंडस्ट्रियल एरिया में, जैसे प्रिंटर इंक में, लुब्रिकेंट्स ऑयल, ब्रेक ऑयल और भी कई तरह का इंडस्ट्रियल पर्पस में ये यूज किया जाता है। पर इसका प्रयोग क्यों फार्मास्यूटिकल्स में हुआ है? क्या ड्रग कंट्रोल बोर्ड को पता नहीं था ऐसा मेडिसिन तैयार करने से पहले? बहुत सारे सवाल है। इस टाइम में, इस सीजन में बच्चों को कोल्ड डिजीज, जुकाम, खांसी, ये बहुत सारी सिम्टम्स दिखा जाता है। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल पैदा हो रहा है, वो कफ सिरप लेने के अलावा और क्या ले सकते हैं। अगर आपके बच्चों के ऐसे कोई कोल्ड रिलेटेड सिम्टम्स दिखे, चाइल्ड एक्सपर्ट से सलाह ले कि कौन सा मेडिसिन लेना चाहिए, कौन सा सिरप लेना चाहिए, या तो फिर सिरप नहीं लेके और क्या ले सकते हैं। कई बार देखा गया है कि 5 इयर्स के बिलो बच्चों के कफ सिरप ना लेके इनहेलर या तो फिर निबुलाइजर लेने से बहुत बेहतर होता है, क्योंकि इसका साइड इफेक्ट बहुत ही कम होता है। किसी की बात सुन के, अगर आप किसी मेडिसिन का नाम सुन के अगर आप फार्मेसी से जाके कोई मेडिसिन खरीद के बच्चों को देते हैं तो इसका बहुत सारे साइड इफेक्ट होता है, जैसे आप लोग अभी देख रहे हैं मध्य प्रदेश की इस घटना में। इसीलिए मेरा राय है, अगर आपके बच्चों का कोल्ड रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है या तो फिर और भी कई तरह का समस्या बच्चों को दिखा जाता है, अगर ऐसा कुछ दिखे तो जल्द ही जल्द आप एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट को दिखाएं और उसके बाद उनसे राय लेके आप मेडिसिन बच्चों को दें। मेरा राय ले तो कफ सिरप से ज़्यादा निबुलाइजर या इनहेलर बेहतर है, क्योंकि ये बहुत ही सेफ है बच्चों के लिए बिलो 4 इयर्स। ये लेने से पहले आप चाइल्ड स्पेशलिस्ट से कंसल्ट करें। गलती से भी डेक्सोमेथाफेन, फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोमाफेरामिन मिलेट इस कॉम्पोजिशन वाले सिरप को ना दें, क्योंकि इसका साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा देखा गया है। दोस्तों, मार्केट में बहुत सारे जेनेरिक दवा होता है, इसीलिए किसी के बात सुनने से और ऑनलाइन पे देख के आप लोग दवा मत खरीदें। इसीलिए मेडिसिन खरीदने से पहले आप जरूर आपके डॉक्टर से राय लें, उसके बाद मेडिसिन खरीदें। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप लेने के बाद बच्चों के किडनी और लीवर में बहुत ज़्यादा इफेक्ट दिखा गया है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। इसकी वजह से बहुत सारे बच्चों का डेथ हो चुका है। कॉमन कोल्ड डिजीज में
क्यों बच्चों को कफ सिरप दिया जाता है? कफ सिरप रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में म्यूकस को निगलने में मदद करता है, इसीलिए बच्चों के ऊपर डिपेंड करता है, उसके फिजिकल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा कफ सिरप उसको दिया जाए। इसीलिए बच्चों को किसी की बात सुनने से और कहीं पर देखने से कुछ खरीद के बच्चों को ना दे। 4 इयर्स बिलो बच्चों को कफ सिरप देने से पहले जरूर डॉक्टर से राय ले। इस घटना के बाद सरकार को कड़ी से कड़ी स्टेप लेना चाहिए कि फार्मास्यूटिकल्स में जो भी मेडिसिन प्रिपेयर होता है वो टेस्टिंग अच्छे से हो। इस घटना होने के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने 4 लाख कॉम्पनसेशन जिन बच्चों का डेथ हुआ है उन लोगों का परिवार को दिया गया है। क्या ऐसा देने से ही सब कुछ ठीक हो जाएगा? इसके बाद ऐसा नहीं होगा। इस घटना की बाद मध्य प्रदेश सरकार ने जिस डॉक्टर ने ये प्रेस्क्रिप्शन किया था इस कफ सिरप को, उन डॉक्टर को अरेस्ट किया गया है। क्या सिर्फ डॉक्टर का गलती था? गवर्नमेंट का कोई गलती नहीं था? क्या ड्रग कंट्रोल बोर्ड का गलती नहीं था? ये क्वेश्चन रह जाता है। आई होप दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को कफ सिरप रिलेटेड जो प्रॉब्लम हो रहा है, जो प्रोपागेंडा हो रहा है, वो जो स्कैंडल हो रहा है, वो सारी कंफ्यूजन आप लोगों की मन में जो था वो क्लियर हो चुका है। फिर भी अगर कोई भी कंफ्यूजन रह गया हो तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताइएगा। मैं जरूर कोशिश करूंगा आप लोगों की कंफ्यूजन दूर करने के लिए। और वीडियो खत्म करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, इस तरह का हेल्पफुल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब के पास नोटिफिकेशन बेल को ऑल प्रेस कर लेना। और मेरे चैनल की डिस्क्रिप्शन पे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज का लिंक दिया हुआ है, आप लोग फॉलो जरूर कर लेना। आज के लिए यहीं पर वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले कंटेंट पे। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड कीप सपोर्टिंग।